हेलो गाईज आज हाम एक मासाला बनाएंगे आंडा भुर्जी के जैसा ही रहेगा लेकिन थोड़ा डिफरेंच से थोड़ा अलग तरीका से बनाएंगे हम ठीके गाईज तो उसके लिए हमको कांदा चाहिए और द्रक्रसुन का पेस्ट चाहिए धन्या पत्ता चाहिए और हरी मिर्च चाहिए अंचार अंडा चाहिए और ओयल चाहिए और अभी नमक और लाल मिर्च और हल्दी पड़ और धन्या पड़ जीरा पड़ और तोड़ा गरम मसाला तो आभी हम फाइनली हमने ज्ञास में काड़ाई बिठा दिया है गरम हो रहा है गरम होने के बाद तीन चमुछ ओयल डाल देंगे कौन से भी सुक्त खर सकते हम्मिक्स क्कुत है हमने का इसको क्यों मीकस कर दो नियुक अब इड करेंगे अभी होने के बाद उसको थोड़ा मिक्स कर देंगे तो अभी प्रोपर मी crash करने के बाद coal से 5 मिन्ट करना है गिंट का सीम में रहा है एक हात θ़ते रहना है थोड़ा ब्राउन कोलर आने तक वेट करेंगे तो फाइनली प्रोपर कोलर आ गया अभी अध्रक रसुन का पेस्ट दो चमुच एड़ करेंगे तो एड़ करने के बाद उसको अच्छे से मिक्स कर देंगे तो मिक्स होने के बाद अभी हम टोमाटो एड़ करेंगे टोमाटो एड़ करने कब दोसे तीन मिल्ट रूपक है फोर मीखस करना है फिर ऊसके बद हमने जो ड्राइव मसाला रहा था वीट नमक को एड़ करके प्रोपर मिक्स कर देंगे फिर गयास को सी में में रखके थोड़ा मसाला पिकलने मेल्ट होने तक वेड़ करेंगे पाइनली मस्या मेल्ट हो भी गया ब्राउन कोलर आ गया अभी पानी एकक बेड करेंगे online करने के बाद थोड़ा्य मİ कर देंगे और उसके भाद धक देंगे थोड़ा और तीन से चार मिन्ट जाने के बाद फिर अंडा लाएंगे अंडा को अणडा को एड़ करेंगे एक को त को देखना है और पउलत देना है आराम से करना है और अभलड के देंगे देए तो एक बार उसको पउलटने के बाद फिर से हम उसको फर साफो कि बशो के देंगे पां cardiovascular जाएए उसका नहीं जयाए और मसाला के फ्लेवर भी आच्छे से आज़े तो चार Windows की देंगे मैंगे पानी नेक्स टाइना अपको अभी वही पानी पूरा मेल्ट हो जायेगा तो वह फिर से पलट देंगे उसको पुलटने के बाद फिर से ढंकान लगा कर देंगे तीन से चार मिन तो ग्यास को सीम में ही रखना है हाई नहीं करना है हाई रखेंगे तो तुरण ड्राय हो जाएगा फिर उसका टेस्ट नहीं आएगा और कच्चा भी रहे सकता है तो इसलिए ग्यास को सीम में ही रखना है फ अभी उसका उपर धनिया पत्ता डाल देंगे हमारा एग मसाला रेडी हो गया अंडा भूर जी बॉल सकते हैं फाइनली उसका थिरिशी टीवी आप देख सकते हैं प्लीज गाइज रेसिपी कैसा लगा प्लीज कोमेट कीजिए और लाइक कीजिए और चैनल को सुस्क्राइब क्राइब